वसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। नाज़रीन, आज का हमारा टॉपिक है स्नीज़िज़ यानी कि छींके आना, एलर्जी हो जाना। ये बहुत ज़्यादा कॉमन फैक्टर्स में, जैसे कि आजकल सीज़न भी है उसमें भी हो रही है, तो आज हम उसके बारे में ज़िक्र करेंगे। ये छींके आना वैसे तो एक नेचुरल आप कह लें कि अमर है और अच्छी चीज़ है। जैसे आप कह लें कि हम थोड़ा खांसी करके अपने फेफड़ों से प्रेशर कम करते हैं, इसी तरह से आप कह लें कि छींक आने की वजह से सर जो है वो ज़रा हल्का हो जाता है। लेकिन आपको एक बात बताना चाहूँगा कि 2 से 4 दफ़ा छींक आ जाए तो ये तो बेस्ट है, इसमें तो कोई मजाक नहीं, बल्कि अच्छी चीज़ है कि इससे हमारी वेन्स ओपन हो जाती हैं, सर हल्का हो जाता है। लेकिन अगर इससे ज़्यादा छींकें आती हैं, किसी को मुतवातिर छींकें आती हैं, बहुत ज़्यादा आती हैं, तो ये एक बीमारी है और इसका इलाज भी ज़रूरी है। इसके लिए जो है हम आपको कुछ टिप्स भी देंगे, नेचुरल टिप्स देंगे, होम रेमेडीज़, और कुछ हम आपको मेडिसिन भी प्रेस्क्राइब करेंगे, बिसाइड इसके कुछ एहतियातें भी। तो आए इसको शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा कि अगर किसी को छींकें आती हैं तो वो उसका जो होम रेमेडीज़ में बड़ा इजी ट्रीटमेंट है कि अदरक ले लें और उसको जो है तकरीबन आप कह लें कि 3 पीसीस जो है वो छोटे छोटे काट लें उसके, और 2 कप पानी गर्म करें। जब 1 कप रह जाए उसे उतार लें और उसमें 2 चम्मच शहद मिक्स कर लें। रात को सोने से पहले पी लें, इंशाल्लाह ताला इससे बहुत ज़्यादा आपको सुकून मिलेगा। बिसाइड इसके आप जो है वो तुलसी के 2 से 3 पत्ते लें, 1 कप पानी में जोश दें और 3 दिन रात को सोने से पहले जो है 3 रातें जो है आप इसे इस्तेमाल करें। इससे भी आपको बहुत ज़्यादा जो है फ़ायदा होगा और ये छींकों का जो मर्ज़ है आपको उससे निजात मिलेगी। लेकिन इसके साथ साथ आप कह लें कि अगर फिर भी आपको छींकें मुसलसल आती ही रहती हैं तो कुछ रेमेडीज़ मैं आपको बताना चाहूँगा होम्योपैथिक की, कि जिनको आप यूज़ करें, बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव हैं और उसका बहुत ज़्यादा आपको आउटस्टैंडिंग रिज़ल्ट मिलेगा। इसमें अगर आपको सर्द या गर्म रूम में जाने से स्नीज़ेस आती हैं, यानी कि छींकें आपको आती हैं, यानी कि अगर आप अचानक ठंडे से गर्म या गर्म से ठंडे कमरे में जाते हो या वेदर चेंजेस आता है उसमें आपको बहुत ज़्यादा छींकें आना शुरू हो जाती हैं, तो उसमें एलिम सीपा जो है वो 30 आप लें और इंशाल्लाह इसके 5 ड्रॉप 3 टाइम लें, तो इंशाल्लाह ताला इसका बहुत अच्छा ये क्योर है। बिसाइड इसके अगर आपको जो नाक में रतूबत आपके रहती है और साथ आप कह लें कि स्टफ़ी नोज़ दिन में रहती है और रात को वो ड्राई हो जाती है बिल्कुल, और साथ बलगम आती गले में गिरती है आपके, यानी कि कैटरा वगैरह भी है, तो इस सूरत में आप नक्स व मिका 30 यूज़ करें। ये बहुत बेहतरीन मेडिसिन है इसके लिए, यानी कि आप कह लें कि इसके 5 कतरे 1 घूंट पानी में दिन में 3 दफ़ा इस्तेमाल करें और इससे इंशाल्लाह आपको छींकों से निजात मिल जाएगी। इसके अलावा अगर आपके ऐसा होता है कि अचानक इसमें आपके नाक में पानी सा भरा महसूस होता है, नीचे भी आ जाता है, होंठों के ऊपर आ जाता है और बाज़ का अचानक ड्राई हो जाता है, और यानी कि सम टाइम आप कह लें कि आपके पानी बहता है और बाज़ का खुश्क हो जाता है, साथ छींकें भी बहुत ज़्यादा आती हैं, बल्कि सुबह उठते ही बहुत ज़्यादा छींकें आना शुरू हो जाती हैं। तो इसके लिए नेट्रम म्योर 30 बहुत बेहतरीन मेडिसिन है नाज़रीन, तो इसका इस्तेमाल करें, इंशाल्लाह ताला ये स्नीज़ेस छींकों से आपको निजात मिल जाएगी। इसके अलावा बाज़ औक़ात ऐसा होता है कि छींक आना चाहती है लेकिन आपको जैसे महसूस हो रहा है कि छींक आ रही है लेकिन आते आते रुक जाती है, तो इसके लिए कार्बोवेज 30 5 ड्रॉप 3 टाइम लें 1 घूंट पानी में, ये इसका बेहतरीन इलाज है। और इसके अलावा जो है आप कह लें कि अगर ये बहुत ही क्रॉनिक हुई हैं, छींकें बहुत ज़्यादा आ रही हैं, बहुत आप कह लें आपको ये क्रॉनिक डिजीज़ बनी हुई है, तो सिलिशिया 30 का इस्तेमाल सबसे बेस्ट है इसमें, कि उस सूरत में कि ये बहुत ज़्यादा क्रॉनिक और बहुत देर हो गई है आपको इस बीमारी में, तो आप सिलिशिया 30 की
डोज जो है वो दिन में 3 दफ़ा लें 30 में, तो इंशाल्लाह ताला आपको ये इस एलर्जी छींकों से छुटकारा मिल जाएगा। बिसाइड इसके अगर आप भाप लें, जैसे छोटे बच्चे हैं उनको थोड़ा स्टीम दें, भाप दें, वो भी आपके लिए इसमें बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिवनेस रहेगी। इसके साथ साथ कुछ चीज़ों की एहतियात नाज़रीन बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, यानी कि जिन चीज़ों से एलर्जी होती है, फॉर एग्ज़ाम्पल जैसे आप कह लें कि फ्राई तली चीज़ें खाने से, और जैसे बच्चे चिप्स वगैरह या बाज़ार की चीज़ें अशिया इस्तेमाल करते हैं, तो उन चीज़ों से अवॉइड करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यानी कि बादी चीज़ें और फ्राई तली चीज़ें जो है इनसे अवॉइड किया जाए। इंशाल्लाह ताला आपको स्नीज़ेस यानी कि छींकों से छुटकारा मिल जाएगा और आप एक पीसफुल लाइफ गुजारेंगे इंशाल्लाह ताला। तो इसके साथ इजाज़त चाहते हैं, अगली वीडियो में इंशाल्लाह फिर मुलाकात होगी। इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।